6 फरवरी को टर्की सीरियन बॉर्डर पर बहुत तेज जोर का अर्थक्वेक आया था। इसका सबसे पहला और सबसे तेज झटका था 7.8 मैग्नीट्यूड का, जिसके बाद एक और 7.5 मैग्नीट्यूड का झटका लगा। ये इलाके 3 टेक्टोनिक प्लेट्स के साथ मिलते हैं, जिससे एक अजीब सी और खतरनाक टाइप का अर्थक्वेक पैदा होता है। एंटोलिया माइक्रोप्लेट अरेबियन और यूरेशियन प्लेट्स के बीच फंसा हुआ है और ये हमेशा से ही कांस्टेंट प्रेशर में रहता है। इन प्लेट्स के बीच की फ्रिक्शन स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट्स को उत्पन्न करती है, जिससे प्रेशर बढ़ता है और आखिर में अर्थक्वेक आता है। ये इलाके टेक्टोनिकली एक्टिव और अनस्टेबल है और यहाँ अर्थक्वेक के इतिहास में बहुत से भयंकर अर्थक्वेक हुए हैं। हाल ही में हुए अर्थक्वेक से हजारों लोगों की जानें गई और करोड़ों की इकोनॉमी का नुकसान हुआ। और एक्सपर्ट्स का कहना है कि ये सवाल नहीं है कि क्या अगला अर्थक्वेक आएगा, बल्कि ये है कि वो कब आएगा।